गाइस देखिए, कौन बोलेगा कि ये 4 महीने का पट्ठा है। गाइस ये 4 महीने का पट्ठा है, कौन बोलेगा? किसी को तो ये लगेगा कि ये 1 साल का मुर्गा है। गाइस अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो इसकी पूँछ से पता लगा लीजिए, इसकी पूँछ भी नहीं आ रखी है। और इसकी पाँव की किल में ज़रा गौर करिएगा, वो भी नहीं आ रखी। देखिए, दिख गई? देखिए सिर्फ़ और सिर्फ 4000 रुपये है इसकी। अगर कि मेरे चैनल के माध्यम से इसे लेना आएगा तो उसे 500 रुपये का डिस्काउंट पड़ेगा। ओके।